हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो दोस्तों, मोबाइल से मोटो ब्लॉगिंग करने पर बहुत सारा विंड नॉइस आता है। मैंने पहला वीडियो में जो एक वीडियो इससे पहले एक वीडियो बनाया था, उसमें शूट किया था, तो बहुत सारा विंड नॉइस आता है, आप लोगों को पता है। और जो जो करता है उस सबके साथ, मोबाइल से जो जो मोटो ब्लॉगिंग करते हैं उस सभी के साथ ये प्रॉब्लम होता है, बहुत सारा विंड नॉइस आता है। तो दोस्तों, विंड नॉइस कैसे कम करा जाए, तो मैंने आज एक देसी जुगाड़ किया है। आप देख सकते हैं, ये रहा मेरा हेलमेट, और आज मैंने एक देसी जुगाड़ किया है, वो आप देख सकते हैं। तो दोस्तों देखिए, मैंने यहाँ पर टेप लगा दिया है। यहाँ पर भी थोड़ा सा एयर पास होता था, इसलिए यहाँ पर टेप लगा दिया है कि इससे विंड नहीं आएगा, तो नॉइस नहीं आएगा। और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं, ये विंड आता था, तो यहाँ पर भी टेप लगा दिया है। तो ये जुगाड़ आप भी करेंगे तो बहुत सारा यूजफुल होगा आपके लिए भी। और आप क्या यूज करते हैं, जो माइक यूज करते हैं तो सही बात है, नहीं तो मैं मोबाइल वाला ईयरफोन जो आता है, पहले वाला वायर वाला ईयरफोन, तो वही यूज करता हूँ। तो उसके लिए आप लोगों को कुछ जुगाड़ करना पड़ेगा, जैसा मेरे जैसा मैंने किया है। आप देख सकते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं, ईयरफोन का जो माइक है उसके ऊपर कपड़ा देकर, प्लास्टिक देकर सेलो टेप से फोल्ड किया हुआ हो, जिससे कि विंड ना आए उसके लिए। तो ये आप भी ट्राई कर सकते हैं, बहुत सारा विंड कम आता है। तो आप ट्राई करके देखें और कमेंट करके बताएं कैसा हुआ है, कैसा नहीं हुआ है, कैसा साउंड आ रहा है। तो दोस्तों, ये जो माइक है ये मुंह के सामने मत रखना, यहाँ पर आपका पैडिंग खुल जाता है। वैसा हेलमेट है तो पैडिंग खोल लीजिए, मेरा वाला में पैडिंग खुल जाता है। तो देख सकते हैं, यहाँ पर वायर को घुसा दिया और यहाँ से अंदर जाकर नीचे साइड जो है, यहाँ से हम इस पैडिंग को ऊपर की तरफ पैडिंग को खोलकर देख सकते हैं, यहाँ पर घुसा दिया है। उसके बाद बंद कर दिया। तो इस तरह से मुंह के सामने देने पर मुंह के जो सांस का साउंड आता है वो भी नॉइस ही होगा, तो बहुत सारा नॉइस आएगा। तो इसलिए मैंने साइड पर ऑन रख दिया है, इसलिए विंड नॉइस थोड़ा सा कम आता है। तो आप भी ट्राई करें, ऐसे विंड नॉइस बहुत कम आता है। तो चलो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।